बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मेरे आका इमाम अली मुकाम हुसैन पाक की जब पैदाइश हुई तो उसी वक़्त फ़रिश्ते ने आकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का पैगाम दे दिया था कि आपका ये नवासा एक दिन आपकी उम्मत ही शहीद कर देगी। तो मेरे आका को ये पता होने के बावजूद भी कि मेरा हुसैन एक दिन शहीद हो जाएगा, तो आपने कभी भी ये दुआ ना फरमाई कि या अल्लाह मेरे हुसैन से ये इम्तिहान दूर फरमा दे, बल्कि आप हमेशा यही दुआ फरमाते कि या अल्लाह मेरे हुसैन को इस इम्तिहान में साबित कदम रखना। यही दुआ बीबी फ़ातिमा और मौला अली भी फरमाया करते थे। तो आखिर एक दिन वो वक़्त आ गया कि हज़रत इमाम अली मुकाम को मदीना तैयबा छोड़कर मक्का की तरफ रवाना होना पड़ा। तो शहज़ादा इमाम अली मुकाम मदीने पाक से रुखसत होने से पहले नाना जान के कब्र अनवर पर गए, हाज़री दी और जी भर कर रोए। तो रोते रोते आपकी आंख लग गई। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में तशरीफ़ लाए तो आपने तसल्ली दी आपको, क्या मेरे बेटे साबित कदम रहना, तुम्हारी ये सब्र का इम्तिहान है। तो जब आपकी आंख खुली तो फिर आप बीबी फ़ातिमा की कब्र पर हाज़िर हुए। तो वहाँ से माँ से बातें की और रुखसती मांगी। तो आप वहाँ से मदीना छोड़कर एक छोटे से काफ़िले को साथ लेकर मक्का की तरफ रवाना हो गए।